हुई, लेकिन टीम ओबे की बात करें, उनके भी 2 खिलाड़ी अभी के लिए डाउन देखने को मिल जाएंगे। वहीं टीटीआर के बाकी की बात करें, डाउन एक्वानॉक्स की बात करें, उनका जो फिनिश है वो भी यहाँ पे सिक्योर किया जा सकता है, मगर ब्लेज और रॉबिन ये 2 खिलाड़ी बचते हैं। ऑलरेडी 8 फिनिशेस गॉड्स रेन निकाल चुकी है। आई मीन उनका जो पूरा अटेंशन है वो अभी के लिए फिनिशेस के ऊपर जाने वाला है, लेकिन सर्कल उसके अंदर भी उनको जाना पड़ेगा। केमिनी स्पोर्ट्स की लाइनअप वहां पर देखने को मिलती हुई। वहीं सिग्निफाई की बात करें, वो भी यहाँ पर थोड़ी मुश्किलों में आते हुए नजर आएंगे। केमिनी स्पोर्ट्स उनके एफ को वहां पे डाउन करेगा, हब की स्क्वाड मुश्किलों में। और अब आप देखिए कि कितनी ज्यादा तेज गति से वो जो फिनिश फीड है वो चलती हुई नजर आ रही है। गॉड ट्रेन अभी भी उनको सर्कल के अंदर जाना है और केमिनी स्पोर्ट्स के आखिरी होप शैडो सर्वाइव करते हुए लेकिन जोन के बाहर सर्कल के अंदर डैमेज बहुत ज्यादा पड़ चुका है। एक और बुलेट और वहां पे नॉक होते नजर आएंगे। दूसरी तरफ केमिनी स्पोर्ट्स के कलान को यहाँ पे नॉक करा गया है। आखिरी प्लेयर जो यूट्यूब एलीट्स के बचे थे वो भी खत्म हो जाएंगे एक नेट के कारण। बट वहीं अगर यहाँ पे अब वापस आए सिग्निफाई के ऊपर एक नेड आने वाला है मिरेकल का। ये मिरेकलस नेड होगा, अगर कनेक्शन ढूंढता है तो स्टॉर्म भी शायद यहाँ पे नॉक हो सकते हैं, बट वो नेड थोड़ा सा दूर था। रिची वो वहां पे नॉक पड़े, मुझे लगता है वो बच पाएंगे। इंपॉर्टेंट है कि स्टॉर्म यहाँ पे वेट करे, रिची को पीछे आने का मौका दें, उसके बाद वो रिवाइवल की जो प्रक्रिया है वो आप शुरू कर सकते हैं। बट ये जोन भी जाने वाला है, जितना जल्दी करेंगे उतना बेहतर रहेगा इनके लिए। अभी तक बढ़िया खेल रहे। अगर हम बात करें टीम सिग्निफाई की तो 7 फिनिशेस वो ऑलरेडी निकाल चुके हैं। 2 खिलाड़ी नॉकड आउट है, मगर एक स्मोक का कवर है, सर्कल के अंदर भी वो इजीली पहुंच सकते हैं। मगर केमिनी स्पोर्ट्स का वो एक खिलाड़ी अभी भी सर्वाइव करता हुआ नजर आ सकता है। बट न्यूमन को आप देखिए, हम बात कर ही रहते कि वो जिस प्रकार का गेम प्ले दिखाते हैं कि जोन ओरिएंटेड थोड़ा ज्यादा होता है, और वो चीज हमें देखने को मिल रही है। प्लेयर्स भी उनके सर्वाइव कर रहे हैं और साथ ही साथ सर्कल के अंदर एक बहुत स्ट्रॉन्ग एरिया में वो हमें अभी के लिए देखने को मिल जाएंगे। लेकिन मिरेकल, कुछ मिरेकल तो उनको करना पड़ेगा। टॉप 8 में वो अपनी टीम को लेकर के आ चुके हैं, मगर अभी भी उनको और आगे जाना है और अंक निकालने हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें ओपेस की, वो हमें डाउन होते हुए नजर आएंगे। मिरेकल एक भी बूस्टर उनके पास है नहीं, मात्र 4 जो स्मोक्स हैं वो उनके पास देखने को मिल रहे हैं। ऐसे में वो मुश्किलें बढ़ा सकते हैं टुवर्ड्स द एंड। अगर वो थोड़ा रुक करके सर्कल के अंदर जाएं, 1 से 2 अपसेट जरूर से दिए जा सकते हैं अभी भी। डोंट यू थिंक एक गलती कर दी उन्होंने यहाँ पे? अगर वो अटैक करते हैं तो सिग्निफाई के आखिरी प्लेयर पे 1v1 ले सकते थे। वो एक 50-50 का जोन बन जाता उनका कि जीतेंगे हारेंगे तो हो सकता है 50 हार जाए। प्लेयर्स वापस पैरों पे आ चुके हैं और फाइट लेना वो चाहते हैं। लेगेसी को नॉक करा, ड्रेक्स को नॉक करा, एंड ड्रेक्स को खत्म भी करेंगे। बट वो आखिरी प्लेयर है, वो बच के निकलना चाहता है। अगर आप सिग्निफाई की बात करें, वो भी उनको चेस तो जरूर करेंगे। एक मोनोटोबाई डैमेज उन्होंने दिया काफी ज्यादा, बचना बहुत मुश्किल। आई डोंट थिंक वहां पे वो प्लेयर सर्वाइव कर पाएंगे। क्या ही बेहतरीन प्रदर्शन हमें सिग्निफाई की तरफ से देखने को मिल रहा है। 9 फिनिशेस ऑलरेडी ये टीम निकाल चुकी है, लेकिन टीम गॉड ट्रेन रॉबिन डाउन किए जाएंगे और इसी के साथ एलिमिनेशन भी हमें गॉड ट्रेन का जरूर से देखने को मिल सकता है। लेकिन जेनेक्स, एफएम और न्यूमन, अगर हम इन 2 टीम्स की बात करें, अलग ही लेवल का जो गेम प्ले वो हमें देखने को मिलता हुआ। वहां पे कुछ ग्रेनेड जरूर से कर रहे हैं, लेकिन जेनेक्स एफएम उनको भी समझना पड़ेगा कि अब थोड़ा सा तो कम से कम कवर में जाना पड़ेगा। बट सिग्निफाई को देखिए, क्या बढ़िया अग्रेशन वो दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। एक रिज का कवर उनके पास रहने वाला है। एक टाइम पे 2 खिलाड़ी उनके नॉकड आउट थे। अगर हम फ्रिक्शन की बात करें, वो सर्कल के अंदर भी नहीं आ पाए थे और सिर्फ 3 खिलाड़ी खेल रहे एक तरफ से सिग्निफाई की, लेकिन उसके बावजूद 9 फिनिशेस, टॉप 5, और मुझे लगता है अभी और भी फिनिशेस जरूर निकालने वाले हैं। यही चीज की हम बात कर रहे थे ना एंकी पहले, कि यहाँ पे आपको नए सुपरस्टार्स देखने को मिलेंगे और वो मिल रहे हैं। सिग्निफाई प्लेड रियली वेल सो फार, 9 फिनिशेस निकाल चुके हैं। बट पाइथन ई-स्पोर्ट्स के मिरेकल जो आखिरी प्लेयर थे, उनको भी सिग्निफाई के स्टॉर्म ने ही खत्म करा। आई थिंक पाइथन ने गलती कर दी, पहले पुश करते बेहतर होता। बट न्यूमन ई-स्पोर्ट्स जितनी तारीफ करो उतनी कम। रोटेशन ऑन पॉइंट, जोन कलेक्शन ऑन पॉइंट, जो एरिया उन्होंने पकड़ा है दैट इज ब्रिलियंट। और वहां से चिकन की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। डांसिंग गए, फिनिश किया, बट रिची उनको भी नॉक करा जाएगा। न्यूमन ऑन अ डिफरेंट लेवल। नॉट ओनली दे प्लेड द जोन वेल, उनके पास 12 फिनिशेस हैं। क्या ही बढ़िया प्रदर्शन। लेकिन अब आप अटैकिंग स्ट्रैटेजी देखिए, सवितार वहां पर आगे जाएंगे। उनको भी पता है कि आगे मात्र 1 खिलाड़ी बचते हैं। स्टॉर्म क्या वो कुछ ले जाएंगे? चलिए, एक नॉक निकाला, थोड़ा बाहर जरूर से गए हैं वो। इनफैक्ट वो जो फिनिश है वो भी देखने को मिल जाएगा। 15 फिनिशेस न्यूमन गेमिंग ऑलरेडी निकाल चुकी है और अब उनका सामना जेनेक्स एफएम के साथ रहने वाला है। अग्रेशन ऑन पॉइंट। आप बात कर रहे थे कि थोड़ा रुक के खेलते, संभल के खेलते, थोड़ा पैसिव अप्रोच, लेकिन आज का दिन न्यूमन ई-स्पोर्ट्स एक अलग अंदाज में। और आप गिल को देखिए, वो वेटरन प्लेयर जिस चीज की हम बात करते हैं। 4 फ्रैग्स उन्होंने निकाले हैं और अब सीधे एक अटैकिंग स्ट्रैटेजी जेनेक्स एफएम के ऊपर। लेकिन सवितार वो डाउन की जाएंगे, थोड़ा देख के खेलना पड़ेगा अभी भी, क्योंकि अब जो सिचुएशन है वो कहीं ना कहीं इवन स्टीवन की जा सकती है। सवितार के पास 6 फ्रैग्स है, एमवीपी है खिलाड़ी अपनी टीम का, लेकिन जेनेक्स एफएम की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं रेक्स। वो व्हीकल से जो प्लेयर है उसको फिनिश भी किया जाएगा और अब और ये आखिरी खिलाड़ी शायद ज्यादा देर तक बचेंगे नहीं, उनको डाउन किया जाएगा। एंड नाउ इट्स बिटवीन न्यूमन एंड जेनेक्स एफएम। अब आपने देखा वो स्प्रे, वो ट्रेस करते जा रहे थे प्लेयर को, उनको लग रहा था प्लेयर आगे जाते रहेंगे, बट नहीं, एक ड्रॉप कर दिया और उसको फिनिश किया जा रहा है। दैट ड्राइव बाय इज क्रेजी।
वो अपने आज के पहले ही मैच में एक चिकन की तरफ बढ़ रहे हैं। फिनिशेस बहुत निकाल चुके हैं सामने की तरफ, उनके हाथ में देखने को मिल जरूर जाएगी। एंड इसी के साथ एक शानदार विनर चिकन डिनर टीम न्यूमन के लिए। कितने फिनिशेस निकाले? आई थिंक दे गॉट अ लॉट। 19